इसीलिए मुझे भेड़िया बहुत पसंद है और इस वीडियो के बाद शायद आपको भी अच्छा लगे। सबसे पहले सर्कस में आपको शेर, चीता, हाथी सब नाचते हुए दिख जाएंगे, लेकिन भेड़िया नहीं, क्योंकि यूजुअली वो पालतू नहीं बनता। लड़के मर जाएगा, गुलामी नहीं बजाएगा। नेक्स्ट मेरा फेवरेट, भेड़िया हमेशा एकदम फ्रेश ताजा गोश्त खाता है, पुराना खराब मीट नहीं। नेक्स्ट, भेड़िया अपने माँ बाप को छोड़कर नहीं भागता, बल्कि उनकी देखभाल करता है और इज्जत भी करता है। और बुढ़ापे में जब वो शिकार नहीं कर पाते तो खुद उन्हें खाना लाकर खिलाता है। भाई बहनों को अच्छे से पहचानता है और उनसे शादी भी नहीं करता बाकी जानवरों की तरह। भेड़िया अक्सर एक से ही शादी करता है और जिंदगी भर उसी के साथ रहता है।